हाय फ्रेंड, मेरा चैनल यूट्यूब हेल्थ केयर 07 में आप सबका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कोडी एस्टर डीएक्स सिरप के बारे में। कोडी एस्टर डीएक्स सिरप किस काम में आता है और क्या लाभ क्या हानि है, तो चलिए शुरू करते हैं। कोडी एस्टर डीएक्स सिरप खासकर खांसी के लिए बहुत अच्छी सिरप होती है। अगर आप बहुत सारे टेबलेट खा चुके हैं, आपका खांसी जो है वह जड़ से नहीं जा रहा है, तो आप कोडी एस्टर डीएक्स का इस्तेमाल कीजिए, जिससे कि आपका जो खांसी है वह जड़ से ख़त्म हो जाएगा। अगर आपका कितना से कितना पुराना खांसी क्यों नहीं हो, आप कोडी एस्टर डीएक्स का इस्तेमाल कीजिए। आपका इस्तेमाल करते ही एक दिन में आपका खांसी वह जड़ से ख़त्म हो जाएगा। यह दवाई की खाने की बात करें तो यानी डोज की बात करें तो यह दवाई को आप 10 ml सुबह, 10 ml दोपहर, 10 ml रात में ले सकते हैं। खाना खाने के बाद यानी दिन में 3 टाइम ले सकते हैं इसको। यह दवाई की नुकसान बहुत कम होता है। यह दवाई की प्राइस की बात करें तो यह दवाई 90 रुपये में आता है 100 ml। अगर मेरा वीडियो आप सबको पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि नई दवाई की सूचना सबसे पहले आप तक पहुंचे। जय हिंद, जय भारत।